बोर्ड्स आने वाले हैं, अब पढ़ाई का टाइम है और ये नाक बंद ही नहीं खुल रहा। सर्दी में ऐसा हो जाता है। ऐसे फोकस कैसे करेगा? ये ले अल्फा एनसी, नाक बंद, छींक और साइनस प्रेशर में जेंटल सपोर्ट देता है। 1 से 2 टैबलेट्स दिन में 3 बार। अब सांस क्लियर है, पढ़ाई भी स्मूथ चल रही है। बोर्ड्स की तैयारी में हेल्थ डिस्ट्रैक्शन मत बनने दो।